नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरी इस नई वीडियो में। आज मैंने इंस्टामार्ट से यानी कि स्विगी से टाइप सी बोट A750 फास्ट चार्जिंग मंगाई है। अब मैं इसका रिव्यू कर रहा हूँ, देखता हूँ फास्ट चार्जर। देखते बॉक्स के अंदर है क्या क्या। उसकी ही लाइट फीचर्स है, देख सकते हैं आप। और इसके अंदर कुछ भी नहीं है। फिर टाइप सी A to C। क्वालिटी लेकिन दोस्तों बहुत बढ़िया है इसकी, बहुत ही बढ़िया है। इसकी लेंथ देखिए, वाह, 1.5 मीटर, 6.5 एम्पेयर सपोर्टिंग चार्जिंग। इसका वारंटी कार्ड है, 2 साल की वारंटी है दोस्तों इसकी, और वो भी आप घर बैठे करवा सकते हैं। और ये मुझे पड़ा है सिर्फ और सिर्फ 240। कहाँ से? स्विगी इंस्टामार्ट से, और सिर्फ 5 मिनट में मेरे पास आ गई। तो आज की वीडियो में इतना ही।